नमाशकार दोस्तों, आज मैं आपके लिए लाई हूँ दूसरी कक्षा की हिंदी की पाठ्था पुस्तक छिल मिल से पाठ्थ नो भोलू की भूल, जिसमें एक बहुत ही सुन्दर कहानी है, सभी बच्चे ध्यान से सुनेंगे पाठ्थ नो भोलू की भूल, इसमें भोलू एक कव्वा होता है, भोलू किसका नाम है? एक कव्वे का एक हरा भरा भाग था, बच्चे प्रती दिन भाग में खेलने जाते थे, वहां दिखने वाले पशुपक्षियों को वे प्यार से किसी न किसी नाम से पुकारते थे एक दिन अचानक बच्चों की नजर एक मोर पर पड़ी, जो अपने पंख फैला कर नाज रहा था नाजते हुए उसका पंख तोटकर गिर गया, पास ही पेड़ पर एक कव्वा बैठा था, जिसे बच्चे भोलू कहकर बुलाते थे भोलू को मोर कानास बहुत अच्चा लगा मोर नाच कर वहां से चला गया, भोलू पेड़ से नीचे आया, उसने मोर का पंख उठा लिया रंग बिरंगे पंख पर एक छोटा सा चान भी था, मोर का पंख लगा कर भोलू सोचने लगा, आहा, मैं कितना सुंदर लग रहा हूँ, मैं तो मोर बन गया और वह गाने व नाचने लगा, कोई कहे न मुझको कव्वा, मैं हूँ मोर, मैं हूँ मोर भोलू घूमने निकला, उसके साथ ही कव्वा ने उसे बुलाया, पर वह उनके पास नहीं गया, बोला, मैं कव्वा नहीं हूँ, मैं मोर हूँ यह सुनकर सभी कोई उस पर हसने लगे, फिर भोलू मोरो के पास पहुंचा, मोर उसे देखकर बोले, मोर नहीं तुम कव्वे हो, यहां से जाओ, यहां से जाओ भोलू ने पंक दिखाते हुए कहा, मैं मोर हूँ, उसकी बास सुनकर मोर हस पड़े, मोरो ने उसे चोच मार कर भगा दिया, भोलू पहुत दुखी हुआ वहे अपने मित्रों के पास गया उन्होंने भी उसे चोच मार कर भगा दिया हार कर भोलू ने पंक निकाल कर फेक दिया फिर वहे कवो से बोला मुझे माफ कर दो मैं मोर ही मोर नहीं हूँ मैं तो तुम्हारा मित्र कववा हूँ सब को ने कहा फिर कभी अपने सातियों को छोड़ कर मत जाना